अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर योर फ्रेंड्स। ये देखिए नेचर की खूबसूरती और सामने बुर्ज खलीफा। इतना प्यारा मंजर है। इट्स सच अ ब्यूटीफुल लुक आउट ऑफ हियर। अभी बारिश है, बारिश होने वाला है। इट्स गोइंग टू रेन। काले क्लाउड्स एकदम थिक ब्लैक क्लाउड्स। बारिश अच्छा होगा लगता फिर से। ये मंजर मिस ना करें। जस्ट वॉच इट आउटसाइड। बारिश अच्छा होगा लगता फिर से। बादल ऐसा आया हुआ है, अच्छा खासा बारिश होगा। सो बी केयरफुल एवरीबडी। सब बच के रहे, ड्राइविंग अच्छी करे, सेफ ड्राइव सेफली, बी सेफ। अगर आप लोग सेफली ड्राइव करेंगे तो सब अच्छा रहेगा। कॉशियस रह के ड्राइव करें, सेफ रह के ड्राइव करें। बारिश में व्हीकल स्किड होते हैं स्पीड में। आप सबसे रिक्वेस्ट है, ड्राइव सेफली, रीच सेफली। गड़बड़ी ना करे। अगर ओवरटेक कर रहे हैं सामने वाला तो कर दे। 2 सेकंड के उसमें बहुत ज़्यादा देर हो जाती ना तो